हरा चना खाने में स्वादिष्ट होने के साथ ही साथ स्वास्थ्य के लिए भी काफी लाभदायक होता है। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन, फाइबर, कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट, आयरन और विटामिन मौजूद होते हैं। इसलिए इसका सेवन करने से शरीर को एनर्जी मिलती है और साथ ही यह शरीर से कई सारी गंभीर बीमारियां भी दूर कर देता है। चलिए दोस्तों, जानते हैं हरे चने का सेवन करने से आपको क्या क्या खास फायदे होते हैं। दोस्तों, हरे चने में भरपूर मात्रा में विटामिन सी और कैल्शियम मौजूद होता है। इसीलिए इसका रोजाना सेवन सुबह नाश्ते में करने से आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं। साथ ही इसके सेवन से मांसपेशियों का विकास भी सही से होता है। रोजाना हरा चना खाने से शरीर की सारी कमजोरी दूर हो जाती है और शरीर को एनर्जी मिलती है, जिसकी वजह से शरीर मजबूत और ताकतवर बनता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन, मिनरल्स और विटामिन पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों, हरा चना आयरन का एक अच्छा स्रोत है, इसीलिए इसके सेवन से शरीर में खून की कमी दूर हो जाती है, जिससे एनीमिया जैसे गंभीर बीमारी से आपको छुटकारा मिल जाता है। इसके अलावा इसके सेवन से दिल से संबंधित बीमारियां भी दूर हो जाती हैं। हरे चने में विटामिन और मिनरल के अलावा एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं। इसीलिए रोजाना इसका सेवन करने से बुढ़ापे के लक्षण कम हो जाते हैं और साथ ही इसके सेवन से बुढ़ापे में होने वाली परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। रोजाना कुछ मात्रा में हरे चने का सेवन करने से ब्लड में शुगर की मात्रा कम होती है, जिसकी वजह से डायबिटीज के रोगियों को इसका सेवन जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको भी कुछ परेशानियां हैं तो आप हरे चने का सेवन करके देखिए, आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। अगर आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।